फैमिली पट्टी वाले कबूतर ग्रुप। आज मैं आपको थोड़ा सा इंट्रो दूंगा शॉर्टली अपने ग्रुप्स के बारे में। ये हमारा फेसबुक का ग्रुप है, ये देख लें। अबाउट में गए हम लोग, ठीक है। 9743 मेंबर्स। और ये एडमिन है जुल्फ़िकार अली भाई और सलमान कबूतर काबली यानी मैं, और मॉडरेटर हमारे हैं मोहम्मद बख्श भाई। थोड़ा सा डिस्कशन दिखाऊंगा आपको। ये हमारे ग्रुप की कवर पिक है। इंफॉर्मेशन ये हमारा ग्रुप है पट्टी वाले कबूतर ग्रुप। ये देखिए, इसके अंदर एडमिन है यानी मैं, सलमान कबूतर काबली, मोहम्मद बख्श भाई और अली ख़ास भाई। ये ग्रुप है, यूट्यूब चैनल है हमारा, देखिएगा ये वीडियोस, ठीक है।